सभी श्रोताओं को मेरा सादर नमन। आज मैं आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो उसकी समाप्ति के लिए योग बता रहा हूँ। इसमें सबसे पहले गोदंती भस्म 10 ग्राम, टंकण भस्म 10 ग्राम तथा काला नमक 10 ग्राम तीनों की अच्छी गुटाई करके एक शीशी में सुरक्षित रख लें। इसमें से आधा ग्राम दोनों समय गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से खांसी नष्ट हो जाती है। यदि खांसी के अंदर बलगम आता हो तो गुनगुने पानी के साथ न लेकर शहद के साथ सेवन करें, और बिल्कुल सूखी खांसी हो तो मक्खन में मिलाकर के सेवन करने से हर प्रकार की खांसी नष्ट हो जाती है। आप इसे अपने घर पर आराम से बना सकते हैं, क्योंकि तीनों चीजें हर आयुर्वेद के दवाई बेचने वाले के पास आराम से मिल जाती हैं। इसलिए आप ये दवाई बनाएं और खांसी को बिल्कुल नष्ट करके निरोग रहें। धन्यवाद।